दोस्तों आज आपको बताने जा रहा हूँ सुजुकी एसएस के बारे में। जब सेल्फ मारते जिसको स्टार्टर बोलते, जब यूज करते बटन को बहुत ज़ोर से आवाज़ आता है, खूई खूई करके से आवाज़ आता है। तो ऐसे गाड़ी में अगर साउंड आ रहा है तो किस चीज़ का ज़्यादा करके साउंड होता है। जो स्टार्टर जिसको मोटर बोलते हैं वो क्या होता है, ख़राब हो जाता है। उसके अंदर एक बूच आता है, वो ख़राब हो जाता है। उसकी वजह से जब सेल्फ मारते बहुत बेकार आवाज़ आता है साउंड उसका। तो ऐसे साउंड जब आता है तो आपको क्या करना है, नेक्स्ट वीडियो आ रही है, वो वीडियो मैंने बताया। मेरे पास आया हुआ है सुजुकी एसएस 125 सीसी, समझ लो लेटेस्ट मॉडल है। इसमें हमने देखो स्टार्टर चेंज कर दिए हुए थे। स्टार्टर किस लिए चेंज किए हुए आज आपको ये वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूँ, और स्टार्टर का प्राइस भी बताऊँगा, और मैंने किस लिए भी वापस रिपीट कर रहा हूँ किस लिए चेंज किया हूँ आपको वो भी वीडियो के अंदर बताऊँगा। पहले मैं आपको एक बार स्टार्ट करके गाड़ी को दिखा दे रहा हूँ। मैं ये गाड़ी अभी इसका आपने साउंड सुने, और जो इसका जो जूना वाला था इसका जो साउंड था बहुत ज़्यादा था, इससे ज़्यादा साउंड था। तो आपको ये साउंड भी सुना दे रहा हूँ, इसको ओपन कर दे रहा हूँ, निकाल दे रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपको स्टार्ट करके जैसे मतलब आपको नहीं बताया था, उसका साउंड भी नहीं बताया था। स्टार्टर का मैं आपको प्राइस दिखा दे रहा हूँ। स्टार्टर का प्राइस देख लीजिए, अभी लेटेस्ट प्राइस है ये, देख लीजिए महीना कौन सा है, क्योंकि कभी बढ़ जाता है कभी कम होता है। ये देख लीजिए 12वां महीना 2022 का ये है। सामान में देखिए प्राइस देख लीजिए 1645 प्राइस इसका लिखा हुआ है। अब इसको स्टार्टर के बारे में बताने जा रहा हूँ। मैं प्राइस बता दिया हूँ मैं। अब इसको स्टार्टर जो जूना होता है, इसका जो सेकेंड हैंड स्टार्टर है, ये देख लीजिए। ये स्टार्टर मैंने फिटिंग कर चुका हूँ। अभी इसको मैं आपको सेल्फ मार के सुना रहा हूँ। सेल्फ मार देखिए इसका, ये देखिए ये ऐसे साउंड आता है। तो कोई भी बंदा क्या समझता है कि हमारी गाड़ी का जो अंदर होता है बेंडिस या गियर कुछ भी ख़राब होता है। वापस एक बार आपको सुना दे रहा हूँ, देख लीजिए आवाज़ सुनिए इसका कितना आवाज़ आता है। ये ऐसे आवाज़ आता है। ये इसको जो आप सोचते होंगे आवाज़ से सर, तो आप आवाज़ बना के इसको फिटिंग कर सकते हो, डाल सकते हो। इसमें क्या होता है अंदर का बुचिंग वो ख़राब हो जाता है, उसमें प्ले आ जाता है, इसलिए इसका स्टार्टर का साउंड चालू हो जाता है। ये साउंड नहीं आना चाहिए, इसलिए हम लोगों ने क्या किया, स्टार्टर की पूरा मोटर ही चेंज कर दिए। तो इसलिए मोटर चेंज की इसका साउंड बहुत आ रहा था। तो हमने भी और भी गाड़ी कैसे बनाए थे, बना के वापस फिटिंग किए। फिटिंग करने टाइम में जब गाड़ी के अंदर जब फिटिंग हुआ है 2-4 दिन गाड़ी चली, बाद में वापस साउंड ऐसे आने चालू हो गया। इसलिए हम लोग अभी दूसरी गाड़ी में स्टार्टर इसलिए फिटिंग कर दे रहा हूँ। अब आपकी मर्ज़ी, इसका बुश बनाना है। बुश बनाने के क्या करना पड़ेगा आपको, पूरा इसको ओपन करना पड़ता है। ये पूरा ओपन करके इसके अंदर देखिए बुश आता है एक। तो ये बुश बनाओगे इसकी कि अगर बुश अच्छे से बन गया तो ये गाड़ी का आपकी जो साउंड स्टार्टर में आ रहा है साउंड नहीं आएगा। नहीं तो उसमें थोड़ा हल्का सी ग्रीस भी लगा दे, थोड़ा दिन चलता है, पूरा वापस साउंड आता है। वापस रिपीट कर रहा हूँ, इसलिए हम लोगों ने पूरा चेंज कर दिए हुए। कस्टमर ने बोले भाई हमारा गाड़ी को बनाना नहीं है, पूरा मोटर में कुछ बनाओ मत, मैं डायरेक्ट नया ला देता हूँ, आप चेंज कर दो। अभी नया चेंज कर दिया। अब ये प्रॉब्लम चले गया, क्योंकि साउंड बहुत डेंजर आ रहा था, बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। अब एक बार वापस आपको दिखा दे रहा हूँ, देख लीजिए साउंड। ये देखिए साउंड, ये देखिए ये ऐसे साउंड आ रहा था। तो हम लोगों ने स्टार्टर चेंज किया। अगर आपको अभी वापस मैंने आपको दिखा दे रहा हूँ स्टार्टर नया डाल के। ये स्टार्टर, इसका जो बैटरी होता है बैटरी डाउन हो गया हुआ है, इसलिए ऐसे प्रॉब्लम दे रहा है। इसका जो स्टार्टर जो डाला मैंने आपको जो दिखाया था सेल्फ स्टार्ट करके, अभी ये देखिए स्टार्ट कर रहा हूँ। ये देखिए बैटरी समझ लो इसका 100% बैटरी ख़राब है। मतलब जो साउंड था साउंड इसका जा चुका हुआ है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन घंटी दबाओगे, नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा बहुत ईजी से आपके पास पहुँच जाएगा।